अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं भाई साहब? ठीक ठाक खैर खैरियत से होंगे। उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। तो व्लॉग देखने से पहले अगर किसी ने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन बटन को ऑन कर ले ताकि आप लोगों को मेरी अच्छी वीडियो आ सके। तो आज हम जा रहे हैं पहाड़ पर लाठियाँ काटने जा रहे हैं और साथ में कज़न वगैरह भी तैयार श्यार होके जा रहे हैं और चाचू भी साथ में जा रहे हैं। तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये इस साइड पे छोटा कज़न जा रहा है, वो बड़ा है, और ये मेरा छोटा भाई आ रहा है साथ में। तो बूट शूट पहन लिए दोनों ने और जा रहे हैं आगे लाठियाँ काटने सामने पहाड़ पर। और ये साथ में चाचू आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम चाचू, कैसे हैं? ठीक है? सलाम करें ना लोगों को यहाँ पे। सलाम, कैसे हैं? ठीक है, खैरियत से। आप कहाँ जा रहे हैं? आप पहाड़ पे जा रहे हैं आप? अच्छा, लाठियाँ काटने जा रहे हैं ना आप जी? तो बस मैं भी साथ चलता हूँ और मैं भी काट लेता हूँ और लोगों को जो है ना टूर भी करा लेते हैं पहाड़ का। तो ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत व्यू है इस साइड का, आप चेक कर सकते हैं। तो सुबह का टाइम है, सवेरे सवेरे हम जा रहे हैं। तकरीबन 7 बज गए, 7 बजे, ठीक है। तो बस चलते हैं आगे और मैं आप लोगों को आगे का सीन दिखा देता हूँ, ठीक है। बस भाई साहब हम लोग जो है ना पानी वगैरह भर लिए अपने लिए, बोतल शोतल जो है ना पानी से भर लिया है। मेरे पीछे देख सकते हैं उसी जगह से हमने पानी भर लिए बोतल में। तो जा रहे हैं आगे, आप देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत व्यू है यहाँ का। ऊपर जो है ना माइन लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। मैं थोड़ा सा जूम कर लूँ, ऊपर माइन लगा हुआ है, कोयले का कान लगा हुआ है आगे। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पहाड़ पे भी जो है ना घर बने हुए हैं। और बस चल रहे हैं आगे और आप लोगों के साथ फिर सीन शेयर करता हूँ, ठीक है। यहाँ तो जो है ना सारी लाठियाँ जल गई हैं, बिल्कुल सिस्टम ख़राब हो गया यार। ये चेक करें भाई साहब यार, बिल्कुल सिस्टम ही ख़राब हो गया है। ये वो वाला साइड आप चेक कर लें और ये साइड आप चेक कर लें यार, बिल्कुल जल गया है। सब आग लग गई है, पता नहीं किस वजह से। यहाँ जो है ना आग लगने की वजह से सारा जगह जल गया है, पता नहीं किसी ने लगाया हो, ये आप देख सकते हैं। और गर्मी यार बहुत ज़्यादा हो गई है, ठीक है। हमारा सिस्टम जो है ठीक है, समझ गया। आहिस्ता आहिस्ता ख़राब होने जा रहा है यार, हालत ख़राब हो रहे हैं, ठीक है। तो बस आप देख सकते हैं हम जा रहे हैं ऊपर। सारा रास्ता जो वो ख़राब रास्ता आ गया है, सारा रास्ता ही नहीं है जाने का। ये आप देख सकते हैं रास्ता ही नहीं है बिल्कुल जाने का, पर हम जा रहे हैं। हमारा साथ जो है ना बिल्कुल ही बंद हो रहा है। मैं बहुत टाइम बाद जो है ना पहाड़ पे आ रहा हूँ। भाई साहब आप देख सकते हैं मैंने लाठियाँ वगैरह काट ली। ये हाथ देखें, मेरे सारे हाथ जो है ना काले हो गए। ये आप देख सकते हैं, ये चेक करें, ये चेक करें यार, ये मेरा मुंह चेक करें, बिल्कुल काला हो गया है। तो ये आप देख सकते हैं साइड पे मैंने जो है लाठियाँ वगैरह काट ली हैं। अभी इसकी तैयारी शायरी कर रहे हैं, इसे जो है ना बांध लेते हैं और फिर नीचे चले जाते हैं, ठीक है। भाई साहब यार आज मैं बिल्कुल मूड में ही नहीं हूँ यार। आप मेरी हालत देख सकते हैं, आप मेरा मुंह देखें यार, बिल्कुल सारा सिस्टम ख़राब हो गया है। ये हाथ देखें, मेरे सारे हाथ गंदे हो गए हैं, ये देखें यार। ये छोटा भाई ये साथ पे बैठा हुआ है, ये भी बहुत थक गया है, आप चेक कर सकते हैं। कैसे हैं भाई साहब? ठीक है, शुक्र है, खैरियत से हैं? हाँ। मौसम कैसे है आज? बहुत खूबसूरत है। अच्छा मौसम है। हाँ हाँ। तो ये आपका तो प्रोग्राम सारा बढ़ गया है, आप क्या कैसे कह रहे हैं कि गर्मी नहीं है? बस गर्मी तो है, बस थोड़ी थोड़ी हवा चल रही है। थोड़ी थोड़ी हवा चल रही है। हाँ। अच्छा, और सुनाए कैसे हैं? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा आप किस टाइम आए यहाँ पे? बस तकरीबन 7 बजे यहाँ पर पहुँच चुके हैं। और सुना सलीमो कुता कुता का ये तो सामने ये कज़न भी आ रहा है, आप देख सकते हैं। और मुंडी हिला लें ना यार, थोड़ा डांस करें ना यार, थोड़ा ये इस लड़के की हालत चेक करें, जो है ना बिल्कुल पसीने पसीना बह गया। हाथ हिला लेना, सलाम करें मेरे फ्रेंड्स को, सलाम करें, कैसे हैं? ठीक हैं? हाँ। ये देखें,
ये देखें भाई साहब ये कितनी मेहनत कर रहे हैं। मेरे भी सिस्टम बढ़ गए और इन दोनों का भी सिस्टम बढ़ गया है और भी अभी आगे बढ़ने वाला है। आगे हम लोग इन्हें जो ना फासला बहुत ज़्यादा है आगे, तो बस यहाँ से टैंक जो है ना, ये टैंक ये पानी का, यहाँ से पानी पी लेते हैं और फिर चलते हैं आगे गांव की तरफ, ठीक है। तो ये हमारे गांव की खूबसूरती है, ये देख सकते हैं हमारे पहाड़ों की खूबसूरती, बिल्कुल बहुत ज़बरदस्त लग रहे हैं यार। तो बस भाई साहब, आप लोगों ने जो है ना यहाँ पे पानी पी लिए और मुंह वगैरह भी, मुंह हाथ भी धो लिए और चलते हैं फिर आगे, ठीक है। बस मैं तो बस अभी जो है ना हम आधे रास्ते पर पहुंच गए हैं। हमने जो है ना आधा रास्ता काट लिया है, हमारा गांव जो है ना अभी नज़दीक हो गए। तो बस आप देख सकते हैं जैसा मेरा हाल ख़राब हो गया ऐसा जो है ना कुल्हाड़ी का हाल भी ख़राब हो गया। आप देख सकते हैं सिस्टम कुल्हाड़ी का भी बढ़ गया है। इसके ऊपर जो है ना हमने प्लास्टर वगैरह कर लिए हैं, आप चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो बस भाई साहब अभी हम अपने गाँव पर पहुँच गए हैं और यहाँ पे व्लॉग एंड कर लेते हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे। और अगर किसी को व्लॉग अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और एक अच्छा सा कमेंट करें। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे। चलते हैं, बाय बाय।